हेलो दोस्तों, आज मैं आपको दिखाऊंगा कैसे आप साउंड का प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। पहले आपको सेटिंग्स में जाना होगा। सेटिंग्स में जाके पहले चेक कर लेना होगा आपका साउंड कम है कि नहीं। यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन में साउंड अगर कम रहेगा तो उसको बढ़ा देना। हो सकता है कि आप गलती से कहीं से भी साउंड कम गया हो। फिर उसके बाद आपको देखना होगा कि आपके कोई लेटेस्ट अपडेट है कि नहीं। MIUI वर्जन में जाना होगा और यहाँ पे चेक अपडेट कर लेना होगा। चेक योर अपडेट, अगर कोई अपडेट है तो आपको अपडेट कर लेना होगा, तो आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। फिर भी नहीं होगा तो आप फ़ोन को एक बार रिबूट कर देना, तो आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अगर इसके बाद भी नहीं होता है तो जो आपको हार्डवेयर प्रॉब्लम आता है तो सर्विस सेंटर में जाके आपको ठीक करवाना पड़ेगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट में बताना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर देना। अगर वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो दोस्तों के साथ शेयर करना। मिलते हैं अगले वीडियो पे। थैंक यू सो मच।